الأنبياء الأفضل المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين وقال تعالى إجلالا وإكراما لحبيبه الكريم الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم محترم مكرم معظم سامعين حاضرين جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ماہ ربیع الاول کی ابتدا ہو چکی ہے وہ نورانیت والا وہ رحمتوں برکتوں والا مہینہ آ چکا ہے اور اپنی نورانیت اور اپنی رحمتیں اور برکتیں ہم سب پر لٹا رہا ہے تو اسی میں ہم بھی شامل ہیں اور سب سے پہلی بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم کو کتنی محبت ہے اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے کتنی محبت کرتے تھے. جب حضور کی محبت امت کے لیے یعنی ہمارے لیے معلوم ہو جائے گی, نہ قرآن کی دلیل نہ حدیث شریف سے کوئی دلیل ہم کو طلب کرنے کی ضرورت پڑے گی. کوئی باپ اپنی اولاد سے اتنی محبت نہیں کر سکتا, کوئی ماں اپنے لخت جگر سے اتنی محبت نہیں کر سکتی جتنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے محبت کرتے ہیں. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ہم سے کتنا قرب ہے اس کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں فرمایا ان نبی اولی بالمؤمنین من انفسہم, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہے. انسان کی جان اس کے جسم سے کتنی دور پر ہوتی ہے, انسان کی جان اس کے جسم سے لگی ہوئی ہوتی ہے تبھی وہ زندہ ہوتا ہے, اس کی روح اس کی جان اس کے جسم سے نکل جائے تو وہ لاش ہو جاتی ہے. تو جو جتنا قریبی ہوتا ہے تکلیف بھی اس کو اتنی ہی زیادہ ہوتی ہے. تو ہمارے اندر جو جان ڈالی ہوئی ہے اس سے بھی زیادہ قریب حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک ذات ہے. اسی لیے حضور فرماتے ہیں میرے امتی جب کبھی تمہیں کوئی کانٹا بھی چبھتا ہے تو تم سے پہلے مجھے تکلیف ہوتی ہے. تو یہ قربت ہے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام. اور دین اسلام ایک فطری مذہب ہے, ایک فطری مذہب ہے اور اس کے اندر یسر یعنی آسانی رکھ دی گئی ہے, دشواریاں نہیں ہیں. لوگ جوک در جوک جو اسلام میں داخل ہوتے ہیں اس کی آسانی کو دیکھ کر ہی ہوتی ہے. اور وہ فطرت ہے کہ جب بندے کو کوئی اچھی خبر سنائی دیتی ہے تو بندہ اس پر خوش ہوتا ہے, اظہار مسرت کرتا ہے, یہ فطری ہے. اگر کسی کے گھر میں شادی ہو تو وہ شادی پر خوش ہی ہوگا, اگر وہ غم کرتے ہوئے روتے بیٹھے تو وہ فطرت کے خلاف ہوتا ہے. اسی طرح کوئی مصیبت اگر کسی پر آتی ہے تو یہ فطری بات ہے کہ اس کو غم ہوتا ہے, مصیبت پر بھی وہ خوشی کا اظہار کر رہا ہے, ایسا نہیں ہوتا. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار ہم کو نعمتیں عطا فرمائے, بے حد و حساب. خود اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم ہماری نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو تم شمار نہیں کر سکتے. بے شمار نعمتیں ہیں, لیکن ساری نعمتوں میں سب سے عظیم اور سب سے مقدس اور سب سے بڑی نعمت اگر وہ ہے تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک دار. تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے. تو ہم پر اگر کوئی
खुशी आती है तो हम उसका इजहार, खुशी का इजहार करते हैं, कोई अच्छी खबर सुनते हैं, और मुसीबत आती है तो फिर गम का इजहार करते हैं, नेमत मिलती है तो खुशी का इजहार करते हैं, घर में बच्चा पैदा हो गया तो खुशी का इजहार करते हैं, कोई रोते हुए घर में नहीं बैठ जाता। तो हम अपनी औलाद जब होती है तो खुशी का इजहार करते हैं, कभी दलील नहीं पूछते कि कुरान में है क्या बच्चे की विलादत पर खुश होना, हदीस में है क्या बच्चे की विलादत पर खुश होना, क्या सहाबा अपनी औलाद के खुशी पर यानी विलादत पर खुशी का इजहार किए, नहीं पूछते। लेकिन जैसे कि हुजूर की मीलाद जिनके दम से सारा जहां चमक और दमक रखा है, उन वो वजह तख्लीक कायनात गए, वो ना होते तो ना आसमान ना ज़मीन होती, ना चांद ना सूरज होता, ना जिन्नात होते, ना जन्नत होती, ना कुछ होता। उनकी विलादत पर जब खुशी का इजहार किया जाता है तो बाज़ गोशों से आवाज़ आती है, क्या कुरान में है खुशी का इजहार करना, हुजूर की मीलाद पर खुश होना, कोई हदीस है कि हुजूर की मीलाद पर खुश होना। हमारे लिए तो किसी दलील की ज़रूरत नहीं है, फितरत में ये रख दी गई है कि खुशी की खबर सुनते हैं तो हम इजहार मसरत करते हैं, लेकिन हमें इत्मीनान हो जाए इसलिए ये उनवान रखा जाता है कि कोई अगर हमें बहकाना चाहे हमारे दिल से हुजूर की मोहब्बत हटाकर उसमें बुग़्ज़ो कीना भरना चाहे तो हमारे पास कुछ दलाइल मौजूद हों। इसलिए हम कुरान और हदीस की रोशनी में चंद दलाइल आपके सामने पेश करेंगे, जिसके ज़रिए हमें मालूम होगा कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की मीलाद पर खुशी का इजहार करना ख़ुद कुरान में भी मौजूद है, हदीस में भी मौजूद है, सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के अमल से भी साबित है, और खुलफाए राशिदीन के अक़वाल मुबारक से भी हमको मिलते हैं। ख़ुद हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का इजहार करना, अपनी विलादत पर खुशी का इजहार करना, वो भी हमको मिलता है। बहरहाल कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल फरमा दीजिए, कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू, अल्लाह की रहमत और उसके फजल के मिलने पर चाहिए कि खुशी का इजहार करें। तो अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के ज़रिए हमको कि जब कभी तुमको अल्लाह की नियमत मिल जाए और उसका फ़ज़ल मिल जाए तो फिर तुम खुशी का इजहार करो। अब अल्लाह की रहमत क्या है, उसका फ़ज़ल क्या है? क़ुरान पाक में सूरह अंबिया में अल्लाह ताला ने फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल आलमीन, या रसूल अल्लाह हमने आपको तमाम जहां के लिए रसूल रहमत बनाकर भेजा है। तो रहमत से हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की मुबारकबाद मुराद है, और यहां पर जिक्र हो रहा है कि रहमत के मिलने पर खुशी का इजहार करो। तो मालूम ये हुआ कि हुजूर के मिलने पर यानी हुजूर की विलादत पर खुशी का इजहार करें। एक और मकाम पर अल्लाह ताला ने फरमाया, वलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु, और अगर तुम पर अल्लाह की रहमत और उसका फ़ज़ल ना होता। यहाँ पर रहमत भी जिक्र किया गया, फ़ज़ल भी जिक्र किया गया, और इन दोनों से मुराद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात है। तो अल्लाह की रहमत और फ़ज़ल के मिलने पर खुशी का इजहार करना चाहिए। खुद हुज़ूर ने फरमाया, आना रहमतुन मुहदातुन, मैं तुम्हारे पास भेजा गया हूँ रहमत बनाकर। तो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी इजहार फरमाते थे। तो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मीलाद पर खुशी का इजहार करना, इसके मुताल्लिक रईसुल उलमा वल मुफस्सिरीन हज़रत ताहिर रज़वी क़ादरी सदरुश्शुयूख जामिया निज़ामिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह मक़ालात ताहिर में लिखते हैं कि जब हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत का वक्त आया तो हुआ इस तरह के आसमान के सारे फरिश्ते इजहार मसरत में उतर पड़े, और हज़रत बीबी मरियम और हज़रत आसिया अलैहिमस्सलाम भी आ गई, और फिर सारे मलाइका और ये मुबारक ख़वातीन हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीदार के लिए हाजिर हुई, और हर तरफ खुशी और मसरत का समा था। तो आप फरमाते हैं कि सारे फरिश्ते अपनी ड्यूटियां, अपनी ज़िम्मेदारियां, अपनी ड्यूटियां सब कुछ छोड़कर आ गए,
तो फरमा देंगे इसमें इस बात की तरफ इशारा है जहाँ पर मीलाद नबी का ज़िक्र हो, जहाँ पर हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जश्न का ज़िक्र हो, तो अपनी ड्यूटियाँ, अपनी ज़िम्मेदारियाँ, अपने कारोबार को छोड़कर उस मजलिस में हाजिर होना ये मलाइका और फरिश्तों की सुन्नत और उनका तरीक़ा है। तो सब कुछ छोड़ कर वो हाजिर हो चुके थे और फिर हर तरफ खुशी और हर तरफ मसरत की जा रही थी। हज़रत शेखुल इस्लाम आरिफ बिल्लाह हाफिज़ अल इमाम मोहम्मद अनवारुल्लाह फ़ारूक़ी बानी जामिया निज़ामिया रहमतुल्लाह अलैह मकासिदुल इस्लाम की पहली जिल्द में लिखते हैं कि उस वक्त हर तरफ खुशी का समा था और जिसको कमाल दर्जे का गम था वो शैतान था, और वो गम करता हुआ हज़रत जिब्राइल देख ना सके और उसको ऐसी ठोकर मारे कि वो मकाम आदर में जाकर गिर पड़ा। तो आप उसके बाद फरमाते हैं कि हुजूर की मीलाद पर गम करना कमाल दर्जे की शकावत है, तो इसी तरह मीलाद पर खुशी का इजहार करना कमाल दर्जे की सआदत की बात है, नेक वक्ती की बात है। तो बहरहाल एक फितरी तकाजा है कि हम खुशी का इजहार करते हैं। अब रही बात हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी मीलाद पर खुशी का इजहार किया, तो हज़रत इमाम जलालुद्दीन सय्यूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ऐलान नबुव्वत के बाद हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना अकीका फरमाया। अकीका बच्चे के पैदाइश के सातवें दिन किया जाता है। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब आपके दादा जान ने आपका पहले अकीका कर दिया था, लेकिन ऐलान नबुव्वत के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर से आपका अकीका यानी अपना अकीका किया। तो हज़रत इमाम जलालुद्दीन सय्यूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं यानी हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये बता रहे थे कि आपकी मीलाद पर अल्लाह ताला का वो शुक्र अदा कर रहे हैं, तो उम्मत के लिए भी हुज़ूर ने ये मुस्तहब कर दिया है कि हुज़ूर के मीलाद पर खाना खिलाना और इसी तरह क़ियाम करना, ये सारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीलाद पर मजलिस कायम करना। फरमाया ये सारी उम्मत को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तरीक़ा बताया कि मीलाद पर खुशी का इजहार किया, वरना पहले तो हो गया था, अकीका तो पहले ही हो चुका था, दोबारा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों किया। इसी तरह हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर दोशंबे का रोज़ा रखते थे पीर के दिन का। मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारक हज़रत क़तादा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं सुइला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन सौमी यौमिल इत्नैन कि हर पीर का रोज़ा हुज़ूर आप क्यों रखते हैं, पूछा गया तो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया फीहि वुलिदतु व फीहि उन्ज़िला अलैया, इसलिए कि मेरी विलादत उस दिन हुई है और उस दिन कुरान का नुज़ूल हुआ। तो जब सवाल हुआ कि पीर के दिन क्यों रोज़ा रखते हैं, तो फरमाया कि मेरी मीलाद का वो दिन है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया अल्लाह की रहमत और उसके फ़ज़ल के मिलने पर चाहिए कि खुशी मनाएं, फल यफ़रहू फरमाया कि तुम खुशी का इजहार करो। अब खुशी का जो इजहार किया जाता है यहाँ पर ये नहीं फरमाया कि तुम कुरान पढ़कर खुशी का इजहार करो, तुम नमाज पढ़कर खुशी का इजहार करो, तुम खाना खिलाकर खुशी का इजहार करो, ये मुतलक फरमाया यानी शरीयत के दायरे में रहकर हम जिस अंदाज में खुशी का इजहार कर सकते हैं करना जायज़ है, मुस्तहब। तो बहरहाल मुतलक फरमाया गया। तो कहीं पर हम देखते हैं कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम रोज़ा रख कर खुशी का इजहार कर रहे हैं और फिर सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम मजलिसें कायम करके हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मीलाद का तज़किरा करके खुशी का इजहार कर रहे हैं। हम देखते हैं कि हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि हम घर में बैठे हुए थे और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत का तज़किरा कर रहे थे। वही करते हैं मीलाद के जलसे में हुज़ूर की विलादत के वक्त में जो मामलात दरपेश हुए, जिस जहां हर तरफ जो खुशी का इजहार किया जा रहा था उसका जिक्र करते हैं। तो विलादत का जिक्र कर रहे थे, कभी अल्लाह की हमद और अल्लाह का शुक्र अदा करते, कभी हुजूर पर दुरूद पढ़ते। हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुज़र हुआ तो हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से और उन लोगों से ये फरमाया हल्लत लकुम शफाअती, तुम ऐसा काम कर रहे हो इस काम पर मेरी शफाअत तुम पर वाजिब हो चुकी है। तो इस तरह सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम भी मीलाद का तज़किरा किया करते थे। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं हज़रत आमिर अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु
उनके घर में गया और मैं देखा कि वहाँ पर वो अपने अहले खाना को और अपने रिश्तेदारों को जमा करके हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत का तज़किरा कर रहे थे। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने खुशी का इजहार फरमाया और फरमाया ये तुम्हारे अमल पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दिए हैं और फरिश्ते तुम्हारे लिए इस्तग़फ़ार मग़फ़िरत तलब कर रखे हैं और जो कोई तुम्हारी मजलिस की तरह मजलिस करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसको भी नजात अता फरमाएगा। तो इस तरह हमको रिवायात में मिलता, इसी तरह हम सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के अक़वाल को देखें तो हज़रत इब्ने हजर हैतमी रहमतुल्लाह अलैह ने खुलफाए राशिदीन के इन अक़वाल को अपनी किताब में तहरीर फरमाया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफ़े अव्वल तमाम अम्बिया के बाद सबसे ज़्यादा आज़मत वाला मकाम मरतबा जिनका आगे वो फरमाते हैं मन अनफ़क़ दिरहमन अला क़िराअति मौलिदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान रफ़ीक़ी फिल जन्ना, फरमाया जो कोई हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मीलाद पर, मीलाद की क़िराअत पर यानी हुज़ूर की नातें वगैरह मजलिस वगैरह पर एक दिरहम भी खर्च करता है तो क़ियामत के दिन जन्नत में वो मेरा रफ़ीक़, मेरा साथी होगा। बशारत देते हैं सिद्दीक़ अकबर जैसी अज़मत वाली हस्ती। इसी तरह हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं मन अज़्ज़मा मौलिदन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़द अहया इस्लाम, जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीलाद पर तज़ीम की और उसकी इज़्ज़त की मीलाद की तो फरमाया उसने गोया के इस्लाम को ज़िंदा कर दिया, इस्लाम को ज़िंदा कर दिया, इस्लाम को ज़िंदा कर दिया। अब ज़रा गौर करें, ये वो ज़माना आ गया कि बहुत से लोग मीलाद मनाते हैं, खुशी का इजहार करते हैं और चंद लोग, बाज़ लोग मीलाद पर खुशी का इजहार नहीं करते। अब हमें क्या करना है? तो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया आखिर ज़माने में फितने बरपा हो जाएंगे और उन तमाम फितनों से बचने का तरीक़ा क्या है? उस ज़माने में अगर कोई मेरी एक सुन्नत को ज़िंदा करे तो फरमाया उसको 100 शहीदों का सवाब दिया जाएगा। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी विलादत पर खुशी का इजहार करके एक सुन्नत, एक तरीक़ा हमको बता दिया। हम इन फितने भरे दौर में हुज़ूर की उस सुन्नत पर अमल करेंगे, मीलाद का ज़िक्र करेंगे, सहाबा के तरीक़े पर अमल करेंगे तो फिर हमें शहीदों का सवाब ज़रूर मिलेगा। हमें करना भी वही है। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं मन अनफ़क़ दिरहमन अला क़िराअति मौलिदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़कअन्नमा शहीद ग़ज़वत बद्रिन व हुनैन, फरमाया जो कोई एक दिरहम भी मीलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़िराअत पर खर्च करता है तो फरमाया उसने ग़ज़वे हुनैन में शरीक हुआ, ग़ज़वे बद्र और ग़ज़वे हुनैन में वो शरीक हुआ। उतनी आज़मत उसको मिलती है कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में वो ग़ज़वे हुए, वो जंगें हुई, मुसलमानों के साथ उसको शिरकत का सवाब मिल जाता है। और ग़ज़वे बद्र क्या है? तो फरमाया ग़ज़वे बद्र में जितने सहाबा शरीक थे 313, तो फरमाया उनके मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला ने कि वो सारे के सारे बख्शिश याफ्ता है, जो कुछ करें अल्लाह ताला ने उनको जन्नत में दाखिल फरमा दिया, जन्नत की बशारत उनको मिल चुकी है। ये है फिर फरमाया हज़रत अली अल-मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कि मन अनफ़क़ दिरहमन अला क़िराअति मौलिदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व काना सबबन लिक़िराअति, फरमाया जो कोई हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत की क़िराअत पर एक दिरहम भी खर्च करेगा और फिर हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वो अज़मत और तआज़ीम करेगा उन अय्याम में, तो फरमाया वो इस दुनिया से नहीं जाएगा हिसाब बग़ैर हिसाब व किताब के, वो जन्नत में दाखिल हो जाए। तो फरमाया ला यदखुल, फरमाया जन्नत में दाखिल हो जाएगा बग़ैर हिसाब किताब के। और फिर फरमाया दीगर सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के अमल से भी हमको ये मिलता है कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मीलाद पर खुशी का इजहार करना चाहिए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह रिवायत ज़िक्र की है
कि अबू लहब जब मर गया तो ख्वाब में अबू लहब को उसके घर वालों में से किसी ने देखा। अबू लहब हुज़ूर पाक अलैहि सलातु वसलाम का चचा था, लेकिन सबसे बड़ा दुश्मन था। और फिर उसकी बुराई, उसकी मजम्मत में अल्लाह ताला ने पूरा सूरा भी नाजिल फरमाया जिसको सूरह लहब कहा जाता है। और फिर उस ख्वाब का ज़िक्र इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किया कि ख्वाब में देखा, और वो ख्वाब देखने वालों का मुहद्दिसीन ने फिर ज़िक्र किया कि वो हज़रत अब्बास हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। और वो बुरी हालत में अबू लहब को देखे और उसके बाद उससे पूछे कि क्या हुआ, तेरी क्या हालत है, अल्लाह ताला ने तेरे साथ क्या मामला किया। तो उसने कहा लम अल्का बादकुम गैर अन्नी सुकीतु बिइताकती सुवैबा, कि मैंने हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत पर अपनी लौंडी हज़रत सुवैबा को इशारा करके आज़ाद कर दिया था, यानी खुशी का इजहार किया था। तो हर पीर को अल्लाह तबारक व तआला मेरे अज़ाब में तख़फीफ करता है और मुझे राहत और सुकून दिया जाता है और फिर मुझको सैराब किया जाता है। अब ये अबू लहब जिसकी मजम्मत में पूरा सूरा उतरा और उसने रसूलुल्लाह समझकर आज़ाद नहीं किया था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी पर आज़ाद नहीं किया था कि अपने भतीजे की खुशी पर आज़ाद किया था, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको इतना नवाज रखा है कि उसके अजाब में भी तकलीफ़ हो रही है, उसको सैराब भी किया जा रहा है। तो फिर जो मुवाहिद, जो सच्चा मुसलमान है, वो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत पर खुशी का इजहार करेगा तो उसको कितना नवाजा जाए। तो इसीलिए हज़रत बानी जामिया रहमतुल्लाह तआला अलैह इस वाक़े की तरफ इशारा करते हुए फरमाते हैं बू लहब जिसकी गज़म सूरह तब्बत अदा मुजदे मीलाद हजरत जब सुवैबा से सुना हो के शादा अंति हुर्रा इद अभी उसको कहा साथ उस कहने के उसका हाथ भी कुछ हिल गया ऐन आतिश में जारी आब उसके हाथ से जिसके पीने से है तस्की प्यास के सदमात से ये असर अल्लाह अकबर मजलिस मीलाद का कुफ्र दोज़ख में गो जिसकी आब यारी बरमला फिर जो ईमा भी गो साथ उस जश्न के सोचो ज़रा मुबगिज़ों की तरह क्या महरूम वो रह जाएगा ये नहीं मुमकिन के रंजो शादमानी एक हो ये नहीं मुमकिन के रंजो शादमानी एक हो ये तो ऐसा है कि जैसे आग पानी एक हो। ये बानी जामिया निज़ामिया रहमतुल्लाह अलैह ने ज़िक्र फरमाया। फिर अपने नूरानी किताब अनवार अहमदी में आपकी विलादत बासाद का जिक्र करते हुए फरमाया पस व नूर पाक रब्बुल आलमी पैदा हुए मबदए कौनैन खत्मुल मुरसली पैदा हुए जान आलम क़िबले अहले यकीन पैदा हुए शुक्र एज़द रहमतुल्लिल आलमी पैदा हुए धूम थी आलम में खुर्शीद करम तालिया हुआ हाँ करें ताज़ीम अब नूर क़दम तारे हुआ। ये हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तज़किरा करते हुए बैठे हुए हैं। जब किसी वली का जिक्र होता है तो बानी जामिया निज़ामिया रहमतुल्लाह लिखते हैं इंद ज़िक्र सालिहीन तंज़िलुर रहमा, फरमाया जहाँ अल्लाह के वली का जिक्र होता है अल्लाह की रहमतें छमाछम मूसलाधार बारिश की तरह बरसती रहती है। फिर हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो सय्यिदुल औलिया सय्यिदुल अंबिया ताजदार अंबिया व रसूल गए उनका ज़िक्र किया जाए तो फिर किस कदर अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें झूम रही होंगी। फरमाया कि वलियों का ज़िक्र करना ये गुनाहों का कफ़ारा है और नबियों का ज़िक्र करना ये अल्लाह की इबादत है। फरमाया ज़िक्रुल औलियाई कफ़ारतुन व ज़िक्रुल अंबियाई इबादतुन, के औलिया का तज़किरा करना उनकी शान बयान करना ये गुनाहों का कफ़ारा बनता है और अंबिया की शान बयान करना ये इबादत करार पाती है। फिर हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो वलियों के भी सरदार गए नबियों के भी सरदार गए फिर उनका तज़किरा किया जाए तो बानी जामिया निज़ामिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कुछ ख़ास किस्म की अल्लाह ताला ख़ास किस्म की इबादत का सवाब उसको मिलेगा, ख़ास किस्म की इबादत का सवाब मिलेगा, क्योंकि ये आम पैगम्बर नहीं बल्कि सारे पैगम्बरों के
सरदार गए। फरमाया ठहरा कफारा गुनाहों का जो ज़िक्र औलिया, फिर और इसमें इबादत हो जो ज़िक्र अम्बिया, फिर वो ज़िक्र सरवर आलम का कैसा मर्तबा जिनका ज़िक्र पाक है गोया के ज़िक्र किबरिया, के हुजूर का जिक्र करना गोया के अल्लाह का जिक्र है। क्योंकि अल्लाह ने फरमाया जाल तू जिक्रा का जिक्री, फरमाया कि हमने या रसूल अल्लाह आपके जिक्र को अपना जिक्र बना लिया, जो कोई आपका जिक्र करता है यकीनन उसने हमारा जिक्र कर लिया है। तो इस तरह फरमाया रफ़ जिक्र पाक साबित है कलामुल्लाह से, मुतमइन होते हैं दिल जिक्र शगे लौलाक से, वहशत आदम गई नामे शगे लौलाक से, मुर्दे जिंदा हो गए तातीर नामे पाक से। इसी तरह अल्लामा इकबाल ने फरमाया कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। वफादारी होनी चाहिए, वफादारी होनी चाहिए। एक नाम मुस्तफ़ा है जो बढ़कर घटा नहीं, एक नाम मुस्तफ़ा है जो बढ़कर घटा नहीं, वरना हर एक उरूज में पिन्हा जवाल है, जो जितना भी आगे बढ़ जाए उसके लिए जवाल है। लेकिन नाम मुस्तफ़ा बढ़ा तो बढ़ता गया बढ़ता गया, क्योंकि बढ़ाने वाली मखलूक नहीं खालिक कायनात है। वरफ़अना लका ज़िक्रक, हमने आपके ज़िक्र को बुलंद किया। जब खुदा मिट नहीं सकता तो हुजूर का जिक्र भी मिट नहीं सकता। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, फरमाया कि अल्लाह की नेमत का जो तुम पर हुई है उस पर उसका खूब चर्चा करो। अब नेमत क्या है कि जिसके मिलने पर खूब चर्चा करने और इजहार मसरत का जिक्र किया गया है और हुक्म मिल रहा है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा नेमत क्या है, तो फरमाया इमाम बुखारी ने व मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेमतुल्लाह, के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक दात ये अल्लाह की नेमत है। और अल्लाह फरमाता है कि नेमत के मिलने पर उसका खूब चर्चा करो। तो कुरान से भी हमको मिलता है, हदीस में भी मिलता है, सहाबा ने बैठकर मजलिसें सजाई गए और अक़वाल सहाबा में हमको दलाइल मिलते हैं। इसके बावजूद फिर ये सवाल किया जाए कि मिलाद मनाना क्या कुरान में है हदीस में है, तो ये उनके दिल की बीमारी है। इसीलिए फरमाया कि जिसका दिल सालिम होता है सही होता है उसको कुरान और हदीस की कोई दलील की ज़रूरत नहीं है मिलाद मनाने पर। अगर कोई चाहता है दलील हो तो फरमाया कि वो अपने दिल का इलाज कराए, क्योंकि वो बीमार हो चुका है, अपने दिल का इलाज कराए, उसको सही करे। हुजूर की मोहब्बत अगर हम सुनेंगे, अजमतों वाले जलसे सुनेंगे, हुजूर पर दुरूद के फ़ज़ाइल हम सुनेंगे, तो दिलों में मोहब्बत बैठेगी और कोई सवाल बाकी नहीं रहेगा, और फिर हमारे लिए वो इबादत भी करार पाएगी। इसी पर इक्तफा करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला मुझे आपको तमाम मुसलमानों को दिल खोल कर हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मीलाद पर खुशी का इजहार करने की तौफीक मरहमत फरमाएँ और इस मुबारक तज़किरे को हमारे लिए ज़रिए नजात बनाएँ। अल्लाह तबारक व ताला हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सच्ची मोहब्बत हमको अता फ़रमाएँ, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीक़ों पर अमल करने की तौफीक मरहमत फरमाएँ, और फिर हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर वाले दर वाले सबसे सच्ची मोहब्बत हमारे दिलों में गामज़न फरमाए। वसल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैरि खल्क़िही सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सलातो सलाम के लिए खड़े हो जाएं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।